Good morning, student. Today we read our next topic of our chapter first, sale of surplus farm product. Now what the chapter is saying that ki jo surplus bachta hai uska wo log kya kya karte hain. Let us suppose that the farmers have produced wheat on their land using the three factors of production. The wheat is harvested and production is complete. What do the farmer do with the wheat? They retain a part of the wheat for the family consumption and sell the surplus wheat. अभी बोल रहा है कि what the farmers do with the surplus? वो क्या करते हैं? They sell these surplus in the market to get some money. Small farmer like Savita and Govind's sons have little surplus wheat because their total production is small and from this a substantial share is kept for their own family needs. So it is the medium and large farmer who supply wheat to the market. अभी क्या बोल रहा है कि जो गोविंद जैसे छोटे small farmers हैं जिनके पास में land छोटी होती है और सिर्फ जो इतना ही production कर पाते हैं कि वो अपनी family का खर्चा चला सके. और ये कह रहा है कि जो मीडियम और लार्ज फार्मर हैं वही क्या कर सकते हैं, अपना सरप्लस है वो बाज़ार में बेच पाते हैं. द ट्रेडर्स एट द मार्केट बाय द वीट एंड सेल इट फर्दर टू द शॉपकीपर इन द टाउन्स एंड सिटीज. तेजपाल सिंह द लार्ज फार्मर हैज़ अ सरप्लस ऑफ 350 क्विंटल्स ऑफ वीट फ्रॉम ऑल हिज लैंड. ही सेल द सरप्लस वीट एट द रायगंज मार्केट एंड हैज़ गुड अर्निंग. What does Tejpal do with this earning? Last year, Tejpal Singh had put most of the money in his bank account. Later, he used the saving for lending the farmer like Savita who were in need of loan. अब Tejpal जैसे farmer ने क्या किया जो उनको saving हुई? They deposit their saving in the bank and help the person who are in of need like Savita जिसको उसने loan दिया. And he also arranged saving to arrange for the working capital for my farming in the next season. अब Tejpal क्या करता है कि जो उसको सेविंग होती है वो नेक्स्ट ईयर के लिए क्या करता है, बचा के रखता है. किसके लिए? उसके वर्किंग कैपिटल्स के लिए. दिस ईयर तेजपाल सिंह प्लान टू यूज हिज अर्निंग टू बाय अनदर ट्रैक्टर. अनदर ट्रैक्टर विद इंक्रीज हिज फिक्स कैपिटल. अब इस साल तेजपाल ने क्या डिसीजन लिया दैट ही विल बाय अ ट्रैक्टर एंड दिस ट्रैक्टर इंक्रीज हिज फिक्स्ड एसेट्स. लाइक तेजपाल सिंह other large and medium farmers sell the surplus farm product. A part of the earning is saved and kept for buying capital for the next season. Thus they are able to arrange for the capital for farming from their own savings. Some farmer might also use the saving to buy cattle, truck or to set up shops. As we shall see, these constitute the capital for non-farming activities. Ab kya bol rahe hain कि जो लार्ज फार्मर होते हैं वो क्या करते हैं, जो फार्मिंग से उनको इनकम होती है उसका कुछ पार्ट वो सेव कर लेते हैं और उस सेव को वो नेक्स्ट वर्किंग कैपिटल के अंदर वर्किंग कैपिटल के रूप में काम में ले रहे हैं, लाइक सीड्स खरीदने के, फर्टिलाइज़र खरीदने के, जिससे कि उनको नेक्स्ट ईयर वापस अच्छी फसल मिल सके. एज वी शेल सी दिस कंस्टिट्यूट द कैपिटल फॉर नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज़. अब ये जो कैपिटल है ये किसके अंदर, नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज़ के अंदर क्या करती है, हेल्प करती है आगे वाले लोगों को. क्योंकि अब फार्मिंग इज़ फार्मिंग एक्टिविटी एंड एग्रीकल्चर इज़ फार्मिंग एक्टिविटी. नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज़ इंक्लूड शॉप, मैन्युफैक्चरिंग, स्मॉल स्केल यूनिट्स एंड डेयरी. ऑल दीज आर नोन एज नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज़. We have learned about farming as a main production activity in Palampur. We shall now take a look at some of the non-farming production activities. Only 25% of the people working in Palampur are engaged in activities other than agriculture. Dairy, the other common activity. Dairy is a common activity in many villages of Palampur. People feed their buffaloes on various kind of grass in the Jowar and Bajra that grows during the rainy season. The milk is sold in Raigan, the nearby large village. Two traders from Shahapur town have set up collection from chilling center at Raigan, from where the milk is transported to far away towns and cities. अभी बोल रहा है कि what are the different type of non-farming activities in Palampur? That first one is dairy. Dairy is a common activity in village of Palampur. People feed their buffaloes and various kind of grass and the jowar and bajra
दैट ग्रोज ड्यूरिंग द रेनी सीजन. अब जो मिल्क जो उन बफेलोज वगैरह से प्राप्त होता है दैट इज सोल्ड इन रायगंज द नियर बाई विलेज और एंड द टू ट्रेडर्स फ्रॉम शाहपुर टाउन हैव सेट अप कलेक्शन सेंटर एट रायगंज फ्रॉम देयर मिल्क इज ट्रांसपोर्ट टू द वेरियस सिटीज एंड टाउन. एन एग्जाम्पल ऑफ स्मॉल स्केल मैन्युफैक्चरिंग इन पालमपुर. अब देखिए नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज में फर्स्ट वन आई एक्सप्लेन यू दैट इज डेयरी एंड द सेकेंड वन इज दैट इज स्मॉल स्केल मैन्युफैक्चरिंग यूनिट. एट प्रेजेंट लेस देन 50 पीपल आर इंगेज इन मैन्युफैक्चरिंग इन पालमपुर. अनलाइक द मैन्युफैक्चरिंग दैट टेक प्लेस इन द बिग फैक्ट्रीज इन द टाउन एंड सिटीज मैन्युफैक्चरिंग इन पालमपुर इन्वॉल्व वेरी सिंपल प्रोडक्शन मैथड एंड आर डन ऑन अ स्मॉल स्केल. देयर आर कैरिड आउट मोस्टली एट होम्स और इन द फील्ड विद द हेल्प ऑफ फैमिली लेबर. रेयरली आर लेबर हायर्ड. नाउ व्हाट इज देयर इन पालमपुर. Small scale industries are installed by different types of people who do their work at their homes without the help of labor. Mishila has purchased a mechanical sugarcane crushing machine run on electricity and he has set up on his field. Sugarcane crushing was earlier done with the help of blocks. But people prefer to do it by machine these days. Mishra also buys sugarcane from other farmers and processes it into a jaggery. The jaggery is then sold to the trader at Shahpur. In the process, Mishra make a small profit. अभी बोल रहे हैं कि जो small farmer Mishra है वो क्या करता है sugar पहले तो क्या करता था block से crushing करवाता था लेकिन अब क्या होने लगा machine आ गई तो वो क्या करता है लोगों से गन्ना खरीद कर शुगर केन खरीद कर उससे गुड़ बनाने लग गया और गुड़ को आसपास जैसे विलेजेस हैं वहाँ पर जाकर बेच देता था और इससे मिश्रीलाल को एक प्रॉफिट होता था. शॉपकीपर एट पालमपुर. पीपल इन्वॉल्व इन ट्रेड एक्सचेंज ऑफ गुड्स आर नॉट मैनी इन पालमपुर. द ट्रेड्स ऑफ पालमपुर आर शॉपकीपर हु बाय वेरियस गुड फ्रॉम होलसेल मार्केट इन द सिटीज एंड सेल देम इन द विलेज. अब जो शॉप्स थी पालमपुर के अंदर इन दिस शॉप पीपल बाय goods from the wholesale market and sell in their village and earn some profit like general store in the villages like wide range of rice, wheat, sugar, tea, oil, biscuit, soap, toothpaste, batteries, candles, notebook, pen, pencil, even some clothes. A few of the families whose houses are close to the bus stand have used a part of the स्पेस टू ओपन स्मॉल शॉप दे सेल ईटेबल. अब जिनकी दुकान बस स्टैंड के पास में होती थी वो क्या करते थे ईटेबल्स यानी खाने वाली चीज़ें बेचते थे. नाउ नेक्स्ट वन इज ट्रांसपोर्ट. अब पालमपुर के अंदर क्या था जब ये सब शॉप्स थी फार्मिंग होती थी तो वहाँ पर क्या थी ट्रांसपोर्ट की सुविधा भी बहुत ज़्यादा थी यानी रिक्शाज है और टोंगाज है उसके अलावा जीप है ट्रैक्टर है ट्रक ड्राइवर है और ट्रेडिशनल ब्लो कार्ट है बगो है ये सब चीज़ें ट्रांसपोर्ट के रूप के अंदर वहाँ पर दिखाई देती थी. दे कैरी पीपल एंड गुड्स फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर एंड रिटर्न दे गेट पेड फॉर इट. द नंबर ऑफ पीपल इन्वॉल्व टू ट्रांसपोर्ट हैज ग्रोन ओवर द लास्ट सेवरल ईयर. अभी क्या बोल रहा है कि जैसे जैसे ट्रांसपोर्ट सिस्टम डेवलप होता गया पालमपुर के अंदर धीरे धीरे और ट्रांसपोर्ट के लोग भाग आने लगे और लोगों को और माल को एक जगह से दूसरी जगह ले जाते थे. दैट्स ऑल फॉर द टुडे. नाउ आवर चैप्टर इज फिनिश्ड.